इस कौवे ने लालच में आकर आपकी ज़िंदगी में बर्बाद कर दिया। फाल्कन को 3 अंडे को, 1 अंडे को पूरा फोड़ कर खा जाती है। तो इसी देर में पता चल जाता है कि फाल्कन आ रही है, तो ये वहाँ से निकल जाती है। फाल्कन आके देखती है कि अंडा किसने खाया, बहुत दुख लगती है उसको। ये बाहर ले जाके उनको पता चल जाता है कि ये कौवा का ही काम है। तो देखती है कौवा फिर से आएगा और पकड़ के कौवे को मार। सो कौवा फिर से आते हैं और उसको पकड़ के एकदम से मारता है। तो लाइक बनते हैं यार मदर को।